काजल लगवावा तो दुल्हा बना इतना पुछियावा काजल लगाई दी दिखा दो दुल्हा हाँ, लागा बस। ज़्यादा तो नहीं लगाई। देखल जा भैया लोग अब ये दुल्हा लागा हाँ जैसा दुल्हा बनी है ये तो आज के वीडियो देखल जाए ये टॉपिक पे है दुल्हन दुल्हा वाला। फोटो खींच रही लागे फोटो खींचो ही लागे निकाह कबूल है। निकाल चलिए तो ब्लॉग को समाप्त करते हैं यहीं पे। हाँ